तो गाइस देखते हैं आज का वीडियो में किसका साउंड ज़्यादा बेहतर है, इस बॉक्स का या फिर हमारा ये नया भाई का। तो ये गाइस तो कतई मतलब बॉडी में आवाज़ कर दे रहा है गाइस, कतई खतरनाक। और इसके साथ ही इस बंदे का एक पॉइंट हो गया, ये तो कतई खतरनाक गाइस, जहर जहर पूरा। ये बंदे का तो अलग ही लेवल का है। तो अब ये करते हैं कैसे। अरे गाइस ये तो कतई भयंकर गाइस, ये बंदा तो किसी भी तरह इसको रोक नहीं सकता है भाई। अरे ये तो लगता है आसानी से कर देगा गाइस। तो देखते हैं कैसे कर पाता है। तो दूसरा गाइस अलग ही लेवल का साउंड हो रहा है, और इसके साथ तो क्या पॉइंट मिलेगा क्या? इसके साथ पॉइंट भी मिल गया गाइस, कतई खतरनाक गाइस।